are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. गुड मॉर्निंग, कैसे आप सब? आई होप कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे गाइज। तो गाइज ये ब्लॉगिंग का स्टार्टिंग कर रहे हैं सुबह के 6:30 से। और गाइज हम अभी आ चुके अपने होटल के पास। सोचे ब्लॉगिंग को क्यों ना स्टार्ट कर दे। अभी सोचे थे हम लेट से ब्लॉगिंग को स्टार्टिंग करेंगे, तो सही किया ब्लॉगिंग का स्टार्ट। और गाइज आज बहुत एक चीज़ मिस कर रहे हैं हम, क्योंकि वो चीज़ दिख ही नहीं रहा हमको। अभी हरदम दिखता है, आज नहीं दिख रहा है, तो वो चीज़ आप सभी को दिखा रहे हैं। यहाँ पे आज कबूतर नहीं है, दाना तो है लेकिन कबूतर नहीं है, पता नहीं क्यों। और गाइस अभी मस्त मौसम हो रखा है, अभी का मौसम बहुत एकदम ठंडा मौसम हो रखा है। तो गाइस अभी कबूतर एक आ गया, अभी पूरे नहीं ना है। और गाइस मस्त ठंडा मौसम एकदम हो रखा है अभी का मौसम। यहाँ पे पूरा एकदम ठंडा मौसम हो रखा है, और थोड़ा थोड़ा धूप निकला है तो अच्छा लग रहा है। धूप मज़ा आ जा रहा है अभी का मौसम में। और इससे ज़्यादा मौसम और भी मस्त अभी आगे होने वाला है, क्योंकि हम लोग का यहाँ पे अभी मार्च तक रहना है ना, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ इधर का मौसम अच्छा होने वाला है आगे चल के। इतना मेरे को पता है, क्योंकि ठंडा मौसम मज़ा आता है सब किसी को। तो अभी जल्दी से चलते हैं रूम में, साइन वाइन करेंगे और उसके बाद जाएंगे तो सो जाएंगे हम, क्योंकि सोना भी है ना गाइस, जल्दी नींद ही नहीं आती। अभी चलते हैं जल्दी से हम रूम में। Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are here. तो गाइस अभी हम साइन वाइन कर दिए, अभी चल रहे हैं रूम के। आज ना इंडिया और पाकिस्तान से मैच है, 4 बजे से 4 बजे होता है ना मैच। मतलब दिखा रहा था यूट्यूब पे बता रहा था लोग 4 बजे से। तो गाइस अभी वो मैच के बारे में पूछ रहे थे, पता नहीं कब स्टार्ट होगा उसमें, पता नहीं। मूवी आ चुकी है, स्विच कर रहे हैं। गाइस अभी हो चुका है शाम, और हम जा रहे हैं अभी खाना लेने। अभी खाना नहीं लिए हैं गाइस, आप सोए थे
गाइस आज हम 1 बजे सोने गए हैं और माथा इतना दर्द कर रहा है, इतना दर्द। अभी खाएंगे और फिर सो जाएंगे। तो जल्दी चलते हैं, खाना खा के ब्लॉग को एडिट करके सो जाएंगे हम। सोना बहुत ज़रूरी है गाइस, सर दर्द कर रहा है इस समय। तो गाइस अभी आने चुका है, बहुत तेज आंधी आ चुका है, एकदम बारिश का मौसम हो सकता है, देख सकते हैं आप। तो गाइस देखिए अभी आंधी तूफान आ चुका है, एकदम मौसम खराब हो चुका है यहाँ का, पूरा बारिश होने ही वाला है। जल्दी से हम भागेंगे अपने में। गाइस ये देखिए मौसम एकदम खराब, भागो जल्दी से। तो गाइस अभी कट के आंधी और बारिश शुरू हो चुकी है यहाँ पे, आप सभी को शायद दिख रही हो, लेकिन बहुत तेज आंधी और बारिश शुरू हो चुका है। तो गाइस अभी हम खाना पीना खा लिए, अब थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं, ऐसे 2 घंटे बाद फिर जाएंगे हम ट्रिप पे। तो इसलिए रेस्ट करके करने चलते हैं और एडिट करेंगे, वीडियो अपलोड करके लगा देंगे। गाइस करते हैं ब्लॉग को एंड। आई होप कि ब्लॉग मेरा मस्त लगा होगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।